19, टाइमिंग 10 मिनट, सेट कीजिए और वेट कीजिए। सीरियल नंबर 19, 10 मिनट, सेट कीजिए और वेट कीजिए। अभी केवल सेट करेंगे 10 मिनट इंग्लिश, इसके बाद करेंगे 10 मिनट का हिंदी टाइपिंग टेस्ट। अभी केवल इंग्लिश सेट कर लीजिए 10 मिनट का, 10 मिनट का इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट सेट कर लीजिए। 1, 2, 3, टेस्ट स्टार्ट कर लीजिए। दस मिनट जब खत्म होगा तो नेट स्पीड जो है वो एंट्री करवा लीजिएगा रजिस्टर पे, केवल नेट स्पीड। उसके बाद 10 मिनट का हिंदी टाइपिंग टेस्ट। जाओ वो सेट कर लो जल्दी में। 19 नंबर 10 मिनट, किसी पे कर लो 10 मिनट। 19 नंबर 10 मिनट का जल्दी से सेट कर लो वो फट से किसी पे।